the camera is not doing justice to what my eye is seeing. It literally feels like we have come to Europe. मेरी कुल्फी जम गई है. Hello everyone and welcome back to my channel. Today's video is slightly different and very special because this is a travel vlog when I went to Sikkim. We just reached our hotel and we are about to check in. As you can see, this is a beautiful hotel. Come, let's have a look at the property. This is the coffee shop. This is where we had all our meals, breakfast, lunch, dinner, wherever we were at the hotel. And this is the view from my room. Every morning I woke up to this and it felt amazing. Today we start with sightseeing. It's our day 2. First day was just resting and checking in. And we start our day with the ropeway ride. This is going to show the bird's eye view of Gangtok City. We are on the way to our next point. वहां पर हम लंच करने वाले हैं और वहां से we are going to be at another viewpoint which is going to show Gangtok from 360 degrees. अगर आप सिक्किम आए हो एंड सिक्किम के मोमोज नहीं ट्राई किए तो यू डेफिनेटली मिस्ड आउट ऑन समथिंग. अनदर थिंग, डू ट्राई दिस बियर. वैसे आई डोंट ड्रिंक बट माय डैड डस एंड दिस इज ट्रिपल शेजवान राइस एंड नूडल्स. नेक्स्ट अप वी वर एट रक्तांग वाटरफॉल एंड सी हाउ क्लीन द वाटर इज. इनफैक्ट यहाँ पे काफी सारे दूसरे स्पोर्ट्स एंड एक्टिविटीज भी हो रहे थे. मेरी हिम्मत तो नहीं हुई करने की बट यहाँ की हवा में इतनी मजेदार बात है, इतना कूल हवा चलता है, रियली फील्स लाइक वी आर टोटली रिफ्रेश्ड. Today is day 3 and our first stop is going to be Nathula Pass. Nathula Pass is the route from where India se hum China border pe ja sakte hain.
We can see the Kanchenjunga peak from here, which is the third highest mountain in the world. It looks nothing short than a painting. Guys, I would like to share with you all that we are standing on Nathula and our phone ka time has been updated to China timing. क्योंकि चाइना ढाई घंटे आगे है इंडियन स्टैंडर्ड टाइमिंग से. हमारे फोन में 3 दिखा रहा है जबकि एक्चुअली 12:30 बज रहा है. हम शॉक्ड हो गए थे कि सडनली 3 कैसे बज गया. अभी तो हमने देखा था कि 12:15 बज रहा था एंड वी वर लाइक ये क्या हो गया हमारे साथ, हमारे फोन खराब हो गए या क्या हो गए. लेकिन जब हमने दूसरों से कंफर्म किया तो उनके मैनुअल घड़ियों पे 12:30 बज रहा है लेकिन मेरे फोन में 3 बज रहा है. इट्स अमेजिंग. Whatever you do, do not try to touch any of the yaks. One of them tried to hit me. Now we are on our way to Baba Harbhajan Shrine. He is considered to be a legend in Sikkim. We've started our journey on day 4 and the first stop that we are going to take is at Temi Tea Garden. I had not expected it to be so beautiful. You guys are going to see it for yourself. This is so much fun. We are driving amidst the tea garden in Sikkim and it literally feels like we have come to Europe.
I am in the tea garden in Sikkim and it feels so good. It doesn't feel like कि मैं इंडिया में हूँ, ये literally लग रहा है कि कहीं मैं यूरोप या कहीं पर आ गई हूँ. एंड यहाँ पर इतनी शांति है और ये जो मैंने अपने सर पे लगाया हुआ है वो हमारे सिक्किम में जो अपने ड्राइवर है उन्होंने मेरे को कॉरोनेट बना कर दिया. सो स्वीट ऑफ हिम. And that is the tea house. Now we are on our way to Buddha Park, right from Temi Tea Garden. It's a long journey, but it's a beautiful one and it's going to be worth every minute. You guys are going to see. Guys, I'm here and I cannot believe this Buddha statue is so beautiful. The camera is not doing justice to what my eye is seeing. I wish aap log life mein ek baar yahan par aao aur isko dekh sako. Right behind me. गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये तो लग ही नहीं रहा है कि मैं इंडिया में हूँ, ये लग रहा है कि मैं दूसरी दुनिया में आ गई हूँ. आई विश आप जब भी आपको एक चांस मिले आप यहाँ पर आ सकते हो. इतना पीसफुल जगह है, आप एक्सपीरियंस कर सकते हो.
It was a long route to be able to get into the museum, but it was one which was totally worth it. Unfortunately, photography was not allowed, so my phone had to be switched off. The museum inside told us the story about the journey of Lord Buddha right from his birth to his death and the impact he's had on the world. The walls inside the museum were completely painted and made of canvas. I just wonder how these guys maintain it. And right from Buddha Park, such a beautiful positive place, we went to another positive place, which was in Chardham, the Shiv Temple. The route to Chardham was a little difficult because of the landslides which had happened a year earlier, but it was worth it because we'd made up our mind that we are going to visit the temple, and we reached right on time for the evening aarti. Beautiful day, but we had to travel for 7 hours because now we are going to North Sikkim and we are going to take a stop at Lachung. We had to take a few stops before reaching Lachung and we stopped for lunch. We ate the local cuisine, which is dal bhat tarkari, and it was so yum. Another point that we stopped at was Zero Point. This is another zero point, not the final zero point. And from here we can view Guru Dongmar Lake. You can see how beautiful this is. All the routes in Sikkim are filled with these flags. And we were wondering what they are. These flags are meant to depict peace and harmony throughout the state. As you can see, अभी मैं अपने होटल आ गई हूँ and you can see this is beautiful and the best part about the hotel is कि अंदर में जितने भी जगहें हैं सब centrally heated हैं तो यहाँ पर बहुत ठंड पड़ती है 0 degree होता है and after that अभी मैं check-in करूँगी and then उसके बाद I'm going to show you the rest of the property. अब हम चेकिंग कर चुके हैं लाचुंग के होटल में और ये हमारा रूम है. इट इज़ एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल एंड ये रूम पूरा का पूरा सेंट्रली हीटेड है एंड इट फील्स सो कोजी एंड सो अमेजिंग. ओके गाइस, दिस इज़ द व्यू फ्रॉम माय लाचुंग होटल और वो हमारी कार है जो वेट कर रही है. आपको देख सकता है कि पीक्स में थोड़ा सा स्नो है. We'll be right back.
तो गाइज हम नॉर्थ सिक्किम पहुंच चुके हैं और यहाँ पर बहुत ठंड है, लेकिन द बेस्ट पार्ट इज यहाँ पे बहुत कड़ी धूप भी है, तो कैप तो पहनना ही पड़ेगा, चश्मा भी पहनना पड़ेगा, सांस लेने में थोड़ी सी डिफिकल्टी आएगी, बट इट्स ओके, मज़ा आएगा। कुछ रास्ते यहाँ पर कच्चे हैं, लेकिन वैली इतनी खूबसूरत है, हम एप्पल वैली और सारे नदियाँ से होकर आए, एंड इट फील्स फैबुलस। हम अभी 0 पॉइंट से आधा घंटा दूरी पर हैं और आप देख सकते हो, और धूप को देखिए कितनी कड़ी धूप है, लेकिन ये मीठी गर्मी है, आपको कम से कम 2 लेयर्स तो पहनने ही होंगे। तो चलो मैं अभी अपने गाड़ी में बैठती हूँ और उसके बाद हम मिलेंगे 0 पॉइंट पर। और मेरे जो फ्रेंड्स हैं जो व्लॉगिंग करते हैं, उनको तो ऐसी लाइट मिलने वाली है, ना ही मेकअप लगाने की ज़रूरत है, ना ही किसी एंगल की, हर जगह यहाँ पर सीनिक व्यू ही है, एंड इट शूटिंग करने में भी मज़ा आ रहा है। Out. This is 0 point. Beyond this is the Indo-China border. So beyond this is China and Tibet also. So I've been told. So guys, ये 0 point है. यहाँ ये Indo-China, Indo-Tibet border है. बहुत तेज हवा चल रही है, बहुत ठंड लग रही है और मैंने ग्लव्स भी नहीं पहने हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्नो जम गया, आई थिंक थोड़ी देर में मेरा भी स्नो जमने वाला है। गाइस एक चीज़ है कि जब भी आप यहाँ पर आओ, अपने ग्लव्स, अपने हैट, अपने सनग्लासेस सब लेकर आना। और ये देखिए, मेरी तो हिम्मत ही नहीं हो रही है कि मैं यहाँ से वॉक करके जाऊँ, ट्राई करूँगी, देखते हैं। गाइज यहाँ पे ब्रीदिंग में डिफ़िकल्टी आ सकती है, माइंड यू मेरी तो सांस फूल रही है, देखते कितने देर यहाँ पर रह सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से है इंडो चाइना इंडो तिब्बत बॉर्डर। अगर मैं इस बार के वहाँ चली जाऊँ तो मैं चाइना या तिब्बत में शायद खाई जाऊँगी और मैं वहाँ की रेफ्यूजी बन जाऊँगी। वेल आज हम ये नहीं ट्राई करने वाले, सांस फूल रही है फॉर श्योर, पर मज़ा भी बहुत आ रहा है। अपने आप को कैमरा में देखते हुए और शूटिंग करते हुए तो और भी मज़ा आ रहा है, ऐसा लग ही नहीं रहा मैं इंडिया में हूँ। हमारा इंडिया इतना ब्यूटीफुल है, हम अपने इंडिया को इतना अंडर एस्टिमेट करते हैं, मुझे आज लग रहा है। और मुझे ठंड बहुत लग रही है और धूप बहुत कड़ी है, लेकिन मुझे मज़ा बहुत आ रहा है, पता नहीं सडनली आई डोंट नो व्हाई आई एम फीलिंग सो हैप्पी। आई होप मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं एक बार तो डेफिनेटली आएंगे यहाँ पर, लाइफ में एक बार ज़रूर ट्राई करना। आज मेरी हिम्मत नहीं हो रही मैं यहाँ चढ़ूँ, मैं अब मैं जाने वाली हूँ ये छोटे से टेंट पे, थोड़ी चाय कॉफ़ी पीकर
फिर ट्राई करूंगी वापस जाने के लिए। ये देखिए यहाँ पे अल्कोहल हर जगह मिलता है। स्माइल करो, हाय बोलो। और वो देखो मेरी मॉम। और हम टेंट के अंदर आके छुपे हुए ताकि हमें सर्दी ना लग जाए। ये देखो मैं तो यहाँ कॉफी पी लूँ टेंट के अंदर थी, और बाहर आओ इतनी धूप, इतनी ठंडी, तो बहुत मजा आ रहा है यार। आई वंडर यहाँ रात को क्या होता होगा। अच्छा सोचने की बात है, धूप इतनी कड़ी है लेकिन वो देखो हमारे जो पहाड़ है उनमें से कभी आइस मेल्ट ही नहीं होता, तो सोचो वहाँ कितनी ठंडी होगी। और यहाँ हवा चलती रहती है, वो देखो हमारे भारत का झंडा सारे जहाँ से, अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इतना अमेजिंग फील हो रहा है अपने झंडे को देखकर। एक सेकंड रुकिए दिखाती हूँ। ओके गाइस, अगर आप बाहर बहुत देरी रहेंगे आपको फ्रॉस्ट बाइट भी हो सकता है, प्लीज बी केयरफुल। अगर आप जब भी आए, मुझे तो ऑलमोस्ट मेरी कुल्फी जम रही है तब भी मेरी कुल्फी जम गई है। और अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ यहाँ पर पूरे के पूरे फ्लैग्स लगे हुए। तो जब हम गाड़ी से यहाँ पर आ रहे थे, मेरा मन कर रहा था कि ये कौन सी बड़ी बात है, मैं तो 2 मिनट में चढ़ जाऊँगी, मुझे चढ़ना है और मैं इन फ्लैग्स के बीचों बीच वीडियो बनाऊँगी। जैसे मैं उतरी गाइस, जैसे मैं उतरी मेरी कुल्फी जमना चालू हो गई, और मैंने 2 और लेयर्स डाली है। वैसे सांस लेने में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, और लोग ऑक्सीजन वगैरह ऑफर कर रहे हैं लेकिन अभी इमीडिएट में इसकी ज़रूरत नहीं है। गाइस बहुत मज़ा आ रहा है, अब थोड़ी देर में हम गाड़ी में बैठेंगे और निकल जाएंगे, बिकॉज यहाँ तो थोड़ी देर अगर और रहे ना फ्रॉस्ट वाइट हो जाना है। थोड़ी देर और फ्रॉस्ट वाइट हो जाना है, और हवा तो इतनी आ रही है, मेरे इस हाथ की तो कुल्फी जम ही गई है, दूसरे हाथ में ग्लव्स पहना हुआ है। तो गाइस अभी हम अपने कार में वापस बैठने जा रहे हैं, पूरा 0 पॉइंट घूम लिए। स्नो में जाने की मेरी हिम्मत तो नहीं हुई, मैंने ट्राई किया लेकिन मेरी ऐसी 2 इंच वॉक करके मेरी ऐसी कुल्फी जमी ना, मैंने सोचा चलो छोड़ो सपने देखना अच्छी बात है। ये देखो यहाँ पर भी छोटे थोड़े थोड़े पानी का बर्फ जम गया है। गाइस मैं तो कार के अंदर बैठ गई हूँ, और अंदर बैठने के बाद रियलाइज हुआ कि जो मेरी कुल्फी जमी है ये देखो, और यहाँ पे सांस फूलती है। और देखो वो देखो वो देखो, अभी जबरदस्ती इन्होंने मुझे कार के अंदर लॉक कर दिया है। ये फटा कैसे भाई? गाइस क्योंकि हम लोगों को थोड़ी तकलीफ हो रही है, इसकी वजह से जो है मुझे पीछे सीट पे डाल दिया गया है, लॉक कर दिया गया है। और ये देखो मेरी मम्मी तो सिर्फ और सिर्फ खाना ऑफर करती है, खाने के अलावा ये देखो कुरकुरे ऑफर कर दिए। और फोटो खींच रही, चलो फोटो खींच रही, मुझसे ज्यादा एक्साइटेड वो है, पता नहीं वो फोटो जी सारे अपलोड कहाँ करती है, भगवान ही जानता है। और अब हम निकल पड़े हैं बैक टू वापस लाचुंग की तरफ। बहुत मजा आया, बहुत ठंड लगी पर मजा आया। So guys, this was the last point that we visited, and from here we went to Lachung, took a day's break and went back to Gangtok. I hope you like this vlog. I hope you're going to visit Sikkim. So much for now. I'll see you guys soon. Bye, and thanks for watching. Do like, share and subscribe.